एमआई की तरफ से टाइप सी वाला केबल आज मंगवाए हैं। चलिए इसको खोल के दिखाते हैं। तो इसे निकालते हैं। ये मैं पहले ही खोल चुका हूँ। टाइप सी वाला केबल मिला है। इसका रेफर को साइड करते हैं, उसमें कुछ नहीं है। ये इसमें है केबल। ये टाइप सी वाला केबल है। हाँ, इसके अंदर बॉक्स में कुछ नहीं है। और ये बॉक्स को भी साइड करते हैं। ये केबल, ये बहुत ही अच्छा केबल है। ये बोला बढ़िया केबल है। ये 1 मीटर आसपास लंबाई होती है इसकी। बहुत फास्ट एमआई वाले बहुत अच्छे हैं। बहुत जल्दी ही मिलता है और बढ़िया प्रोडक्ट मिलता है। बहुत लंबा है इसका। 1 मीटर की लंबाई होते है, बहुत ज़्यादा होता है। देखिए लंबा है। तो बस यही था। केबल अच्छा है। केबल की क्वालिटी भी अच्छा है। लाल कलर और अच्छा लगता है। तो चलिए आप लोगों से आप अगले वीडियो में मिलते हैं।